हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मनु लॉ क्लासेस। मेरा नाम गौतम दीक्षित है, जीके एंड करंट अफेयर्स फैकल्टी। सो आज के इस वीडियो में हम अक्टूबर 21, 2021 का डेली हिंदू एनालिसिस करेंगे, जो कि हम रोज करते हैं। प्लीज़ फॉलो अस ऑन मनु लॉ क्लासेस फॉर डेली हिंदू एनालिसिस। आज के जो कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं वो एक तो लखीमपुर केस से आ रहा है। लखीमपुर में क्या हुआ था, जैसे कि आप जानते हैं, अक्टूबर 3 को द कॉन्वॉय ऑफ अ यूनियन होम मिनिस्टर ऑफ स्टेट, इट किल्ड 4 फार्मर्स, 4 अदर पीपल वेर किल्ड। नाउ सुप्रीम कोर्ट ने उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट को कहा है कि दैट दे आर ड्रैगिंग देयर फीट ऑन द इन्वेस्टिगेशन। सो दैट इज़ द फर्स्ट न्यूज़। द सेकेंड न्यूज़ इज कमिंग फ्रॉम इंडियाज़ डेलीगेशन विच हैज़ मेट तालिबान एंड इंडिया हैज़ एग्रीड टू प्रोवाइडिंग द ह्यूमैनिटेरियन सपोर्ट। हमने पहले भी एक न्यूज़ किया था जो अफगानिस्तान तालिबान से रिलेटेड है, दैट द यूरोपियन यूनियन has given euro $1 billion assistance to Afghanistan. So we will see now that world is opening up to Taliban slowly and they are getting humanitarian assistance and they are in need of that currently. And from past few news hum ye bhi dekh rahe hain ki attack and bomb blast is being happening in Taliban. The next news will be that it will be coming from Kushinagar. So Kushinagar, which is in Uttar Pradesh, where the international airport has been now inaugurated and it is the part of the Buddhist circuit. Buddhist circuit means now there are nearby areas which is very important for Buddhism. So it will provide a tourism promotion in all those areas. Then one more news we'll be doing related to Tawang, and we have one more news coming from COVID-19 vaccination, where Balram Bhargava, the ICMR DG, has made some observations. Then from foreign affairs, we will be having the news related to a new ambassador from the US appointed to China and what his views are on Indo-Pacific. Then on economic front, we will be doing about the Indian recovery and risk to it. So, aaj ke news se hum start karte hain. So, the first news which we are getting is that the Supreme Court has said that UP is dragging its feet in Lakhimpur case. अब इस केस को समझने के लिए कुछ टेक्निकलिटीज़ हैं, उसको हम पहले समझ लेते हैं. वैन एवर एनी क्राइम इज हैपनिंग, सो विटनेस का जो स्टेटमेंट होता है उसे रिकॉर्ड किया जाता है. इट इज़ रिकॉर्डेड बाई द मैजिस्ट्रेट एंड इट इज़ डन अंडर सेक्शन 164 ऑफ द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर. नाउ दिस विटनेस के जो स्टेटमेंट होते हैं, विच इज़ रिकॉर्डेड अंडर सेक्शन 164 ऑफ द कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर, it is very valuable especially during the trial process, okay, and it can be used to bolster the prosecution case. Prosecution case matlab jo prosecute karega criminals ko. And if there is any delay in recording the statements under section 164 of the CRPC, it creates room for influencing the witness. Ab ye issue dekhiye kya hai, there are total 44 witnesses, ओके, बट यूपी पुलिस ने अभी तक सिर्फ 4 विटनेसेस के बयान लिए हैं, सिर्फ उनके ही स्टेटमेंट लिए हैं. नाउ द अदर 40 विटनेसेस, दे उनके अभी तक स्टेटमेंट्स नहीं लिए गए हैं. देन द सुप्रीम कोर्ट हैज़ रेज द क्वेश्चन दैट इफ द विटनेसेस स्टेटमेंट्स इज इफ नॉट टेकन विद इन अ टाइम, सो इट इज़ गोइंग टू क्रिएट द रूम फॉर इन्फ्लुएंसिंग द विटनेस. ऐसा क्यों बोला सुप्रीम कोर्ट ने, बिकॉज सी एक तरफ फार्मर ग्रुप्स है, एक तरफ यूनियन मिनिस्टर का बेटा है हु हैज बीन एक्यूज फॉर मूविंग डाउन द कार ऑन द प्रोटेस्टिंग फार्मर्स विद, ओके. तो ये जो है केस, यहाँ पे विटनेस के स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं. सो दैट्स वाई द सुप्रीम कोर्ट हैज कॉल इन टू द क्वेश्चन द एफर्ट टेकन बाई द उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट. नाउ द नेक्स्ट न्यूज इज कमिंग रिलेटेड टू तालिबान. सो इंडिया हैज जॉइंड द 10 नेशन a statement which recognized the new reality of Taliban. Now here, what is this new reality of Taliban? The new reality of Taliban is now Taliban is governing Afghanistan, it is in power in Afghanistan. Ye meeting jo tha, it is the Moscow format meeting, it was held yesterday, okay, and it was attended by Taliban Deputy Prime Minister Abdul Salam Hanafi. And now this Moscow format, where India was also participating, they have agreed to providing the human assistance to Taliban. Now what is the significance of this meet for India? So ye last ke paragraph mein hai,
दिस वुड बी द फर्स्ट टाइम दैट इंडिया हैज ऑफिशियली अनाउंस्ड एड फॉर अफगानिस्तान आफ्टर द ऑगस्ट 15 टेक ओवर ऑफ काबुल बाय द तालिबान। तो यहाँ पे जो ऑगस्ट 15 डेट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दिस वॉज द डेट वैन तालिबान फाइनली टुक ओवर द काबुल सिटी इन अफगानिस्तान। नाउ कमिंग टू द सेकेंड न्यूज़, ये कल का हमने एक न्यूज़ पढ़ा था कि दैट देर इज़ अ कैंडी फर्म इन यूरोप विच हैज़ रिकॉर्ड ऑल इट्स राइस फ्लोर बैचेस विच आर सस्पेक्टेड ऑफ GM कंटेमिनेशन एंड द सस्पेक्टेड सोर्स ऑफ दैट राइस वॉज इंडिया एंड द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स हैज़ रिफ्यूटेड द चार्जेस सेइंग दैट GM राइस इज़ नॉट कल्टिवेटेड इन इंडिया। बट हमने कल एक एडिटोरियल किया था जिसमें हमने ये देखा था कि GM राइस फील्ड ट्रायल्स चल रहे हैं और हो सकता है कि कंटेमिनेशन वहाँ से हुआ हो। नाउ द टूडेज डेवलपमेंट इज द सेंट्रल गवर्नमेंट इट हैज़ आइडेंटिफाइड अ महाराष्ट्र बेस्ड एक्सपोर्टर एज द सोर्स ऑफ द ब्रोकन राइस विच हैज़ बीन कंटेमिनेटेड बाई द GM राइस क्रॉप। नाउ इट देर वॉज अ 500 टन कंसाइनमेंट ओके विच वॉज गिवन non-GMO सर्टिफिकेशन। non-GMO सर्टिफिकेशन का मतलब कि ये GMO राइस नहीं है, इट इज़ non-GMO राइस और यू कैन कॉल इट एज एन ऑर्गेनिक राइस विच आर पॉपुलर इन यूरोप। सो दिस इज द न्यू डेवलपमेंट। नाउ हमारे इंडिया में आई जस्ट रिवाइज इट, देर इज़ अ कमिटी अंडर यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज कॉल्ड एज GEAC, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमिटी GEAC, विच गिव्स द अप्रूवल फॉर फील्ड ट्रायल्स एंड कमर्शियल रिलीज ऑफ एनी जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स और GM क्रॉप्स। इंडिया में इस वक्त कमर्शियल अप्रूवल सिर्फ BT कॉटन को ही मिला है एंड BT ब्रिंजॉल को मिलने वाला था बट इट वॉज लेटर ब्लॉक बिकॉज फार्मर प्रोटेस्टेड। क्यों? बिकॉज GM क्रॉप्स के ऊपर जो है अभी तक प्योरली पूरा रिसर्च नहीं हुआ है कि वॉट implications it is going to have on ecosystem and human health. The next news is related to Kushinagar. So हम पहले ही जानते हैं कि that Kushinagar is जहाँ पे international airport launch हुआ, कल inaugurate हुआ under the august presence of the Prime Minister of India and other ministers. तो यहाँ पे Kushinagar is going to become an important Buddhist pilgrim destination. क्यों? बिकॉज दिस इज़ गोइंग टू कनेक्ट अदर इम्पॉर्टेंट डेस्टिनेशन इन द लाइफ ऑफ बुद्धा। कुछ प्लेसेस जो हैं वो इम्पॉर्टेंट हैं जैसे कि लुम्बिनी, लुम्बिनी इन नेपाल इज कंसिडर्ड एज द बर्थ प्लेस ऑफ गौतम बुद्धा। देन सारनाथ विच इज़ नियर वाराणसी, इट इज़ द प्लेस वेयर बुद्धा गेव हिज फर्स्ट सेरमन। देन गया इन बिहार वेयर बुद्धा अटेंड एनलाइटमेंट एंड देन कुशीनगर वेयर बुद्धा गेव हिज लास्ट सेरमन and he attained Mahaparinirvana. Now, coming to this news again, where Indian Foreign Ministry delegate has met with Taliban Deputy PM. यहाँ पे जो एक point जो हमारे exam के लिए बहुत important है, इनफैक्ट दो point जो काफ़ी important है वो ये है कि the first thing is that in the past few months, the Indian ambassador in Doha, they have met with Taliban representatives and Indian delegation also took part in multi-country meeting in Doha which included Taliban representative. The next important news from exam point of view is ye Moscow format meeting kya hai. So Moscow format meeting, it is a part of a series of meetings of Afghanistan which is happening since 2017 and it has concluded with the proposal to launch a collective initiative for an international donor conference which was convened by United Nations to collect fund for Afghanistan's economic and फाइनेंशियल रिकन्स्ट्रक्शन। इसका मतलब है कि यहाँ पे मॉस्को फॉर्मेट में एक प्रपोजल को एक्सेप्ट किया गया है दैट दे आर गोइंग टू लॉन्च अ कलेक्टिव इनिशिएटिव फॉर इंटरनेशनल डोनर कॉन्फ्रेंस विच वॉज कॉल्ड बाई द यूनाइटेड नेशंस वाई टू कलेक्ट फंड फॉर अफगानिस्तान इकोनॉमिक एंड फाइनेंशियल रिकन्स्ट्रक्शन। नाउ द अदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट इज कि ये जो मॉस्को फॉर्मेट है यहाँ पे US ने अपने किसी भी रिप्रेजेंटेटिव को नहीं भेजा था। कमिंग टू द नेक्स्ट न्यूज़ फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस हैव किल्ड 4 टेररिस्ट इन जम्मू एंड कश्मीर। जो ये 4 टेररिस्ट्स थे इसमें से जो 2 पर्संस थे, 2 टेररिस्ट दे वर द कमांडर ऑफ लश्कर ए तैयबा एंड दिस पीपल वेर इन्वॉल्व इन द किलिंग ऑफ माइग्रेंट लेबरर्स इन जम्मू एंड कश्मीर।
अगर हम जम्मू एंड कश्मीर का सिचुएशन देखें पिछले कुछ दिनों से, तो बहुत ही प्रिकेरियस रहा है, डेंजरस रहा है, एंड स्पेशली सिविलियंस एंड नॉन लोकल माइग्रेंट लेबरर्स, स्पेशली फ्रॉम बिहार, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़ एंड अदर स्टेट, उड़ीसा एंड अदर स्टेट्स, दे हैव बीन टारगेटेड, विच लेड टू द एक्सोडस ऑफ दिस माइग्रेंट लेबरर्स फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर. नाउ जम्मू एंड कश्मीर में सिक्योरिटी फोर्सेज, नाउ दे आर न्यूट्रलाइजिंग दिस टेररिस्ट. इसमें जो एक टेररिस्ट ग्रुप है जो बहुत ही ज़्यादा उसका इंफॉर्मेशन नहीं है, बट न्यूज़ में बहुत रेपिडली आ रहा है, दे आर द रेजिस्टेंस फ्रंट. नाउ व्हाट इज रेजिस्टेंस फ्रंट? इट इज़ अ शेडो आउटफिट. शेडो आउटफिट का मतलब उसका पार्ट है ऑफ द लश्कर ए तैयबा. द नेक्स्ट इज द रिपोर्ट. सो दैट इज द ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट 2021. सो पहले तो रिपोर्ट का नाम बहुत इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, द ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट 2021. नाउ इट इज़ रिलीज बाई वी प्रो, इट इज़ रिलीज बाई वी प्रोजेक्ट ग्लोबल अलायंस. ओके, एंड इट हैज़ सेड दैट कोविड-19 हैड कॉन्ट्रीब्यूटेड टू अ सिग्निफिकेंट स्पाइक इन चाइल्ड एक्सप्लॉयटेशन एंड एब्यूज अलायंस. नाउ द सेकेंड इन्फॉर्मेशन इज वॉट इज दिस वी प्रोटेक्ट ग्लोबल अलायंस. सो वी प्रोटेक्ट ग्लोबल अलायंस, इट इज़ द ग्लोबल मूवमेंट ऑफ मोर देन 200 गवर्नमेंट. देखिए इसमें गवर्नमेंट का भी पार्टिसिपेशन है, प्राइवेट सेक्टर का भी है, कंपनीज का भी है और सिविल सोसाइटी का है. सो इट इज़ अ ग्लोबल अलायंस ऑफ गवर्नमेंट, प्राइवेट सेक्टर, कंपनीज, सिविल सोसाइटी, एमिंग फॉर ट्रांसफॉर्म द ग्लोबल रेस्पॉन्स टू चाइल्ड सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन एंड एब्यूज ऑनलाइन. नाउ इस रिपोर्ट में जो सबसे डिस्टर्बिंग बात थी वो ये थी दैट देर हैज़ बीन अ राइज इन द सेल्फ जनरेटेड सेक्शुअल मटेरियल. ओके, एक नया ट्रेंड देखा गया है कि दैट देर इज़ अ राइज इन चाइल्ड सेल्फ जनरेटेड सेक्शुअल मटेरियल. नाउ अकॉर्डिंग टू द इंटरनेट वॉच फाउंडेशन, 77% इंक्रीज इन सेल्फ जनरेटेड सेक्शुअल मटेरियल हैज़ टेकन प्लेस बिटवीन 2019 to 2020. देन द नेक्स्ट पॉइंट इज दैट नेशनल सेंटर फॉर मिसिंग एंड एक्सप्लॉयटेड चिल्ड्रन हैज़ इंडिकेटेड दैट 106% इंक्रीज हैज़ बीन ऑब्जर्व इन रिपोर्टिंग ऑफ सस्पेक्टेड चाइल्ड सेक्शुअल एक्सप्लॉयटेशन. द जो लास्ट पैराग्राफ है, देखिए ये इंपॉर्टेंट क्यों है कि हम इसको रोकें कैसे. सो द रिपोर्ट, कौन सा रिपोर्ट? द ग्लोबल थ्रेट असेसमेंट रिपोर्ट 2021. इट सेज दैट देर शुड बी प्रायोरिटाइजेशन ऑफ प्रिवेंशन एक्टिविटीज अगेंस्ट एब्यूज. द सेकेंड दैट वी शुड क्रिएट सेफ ऑनलाइन इन्वायरमेंट फॉर चिल्ड्रन एंड वी शुड कॉल ऑन ऑल, मीन सबको हमको एक साथ लेके चलना है, बिकॉज एवरी वन हैज़ द रोल टू प्रोटेक्ट चिल्ड्रन टू फ्रॉम एब्यूज. नाउ दिस न्यूज इज कमिंग फ्रॉम तवांग सेक्टर. तवांग, TAWANG, तवांग इज अ एरिया इन अरुणाचल प्रदेश, डिस्प्यूटेड एरिया बिटवीन इंडिया एंड चाइना. नाउ द LAC, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, इज उसके तीन पार्ट होते हैं, वेस्टर्न सेक्टर, मिडल सेक्टर एंड ईस्टर्न सेक्टर. हम ईस्टर्न सेक्टर की यहाँ पे बात करेंगे, जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया है. इट इज फर्स्ट ऑफ ऑल देयर द LAC इज 1300 किलोमीटर लॉन्ग एंड ओवर देयर द आर्मी हैज़ सिग्निफिकेंटली इंक्रीज इज फायर पावर इन द तवांग सेक्टर. कैसे? सो L-70 एयर डिफेंस गन, M-77 अल्ट्रा लाइट होविट्जर, ऑटोमेटिक एंड इलेक्ट्रॉनिक फ्यूजन ऑफ बोफोर्स एंड आर्टिलरी गन्स हैव बीन डिप्लॉयड एट अलॉन्ग द LOC. सेकेंड थिंग इज दैट द आर्मी हैज सेटअप द इंटीग्रेटेड डिफेंस localities at several locations along the LAC. Now, what is the benefit of this integrated defended localities? So, they are going to integrate various arms of the army such as infantry, engineers, artillery, air defense, aviation and fighter aircraft of the Air Force, so that they can respond to any threat in real time and they can bring the maximum firepower. Now, this news is related to what we did last week about the new Union Ministry of Home Affairs notification, which has amended the RBSF Act 1968, which has extended the search seizure operation of BSF up to 50 km inside the international borders in three states. They are Punjab, West Bengal and Assam. Okay. Now, the BSF power in this area will include arrest, सर्च एंड सीजर. पहले कितना था? पहले सिर्फ 15 किलोमीटर तक था, अब
50 किलोमीटर तक हो चुका है एंड पंजाब एंड वेस्ट बंगाल दे हैव प्रोटेस्टेड अगेंस्ट इट। नाउ अब बीएसएफ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये है कि बीएसएफ के पास कोई पुलिसिंग पावर नहीं है, मीन्स दे कैन एप्रीहेंड द सस्पेक्ट फॉर प्रिलिमिनरी क्वेश्चनिंग ओनली एंड देन आफ्टर दैट विद इन 24 आवर्स दे हैव टू हैंड ओवर द सस्पेक्ट टू द लोकल पुलिस। नेक्स्ट इज दैट वेस्ट बंगाल विच हैज़ 2,216 किलोमीटर बॉर्डर विद बांग्लादेश, इट सेज दैट नाउ आउट ऑफ 23 डिस्ट्रिक्ट इन द स्टेट 10 डिस्ट्रिक्ट विल बी अफेक्टेड बाई दिस डिसीजन। अब हम एक एक्ट की बात करें तो सेक्शन 139(3) अंडर द बी एस एफ एक्ट इट रिक्वायर्स दैट द वॉट एवर चेंजेस हैज बीन डन अंडर द बी एस एफ एक्ट इट शुड बी लेड डाउन बिफोर द पार्लियामेंट एंड इट शुड बी विद इन 30 डेज एनीबडी कैन रेज अ मोशन फॉर डिस्कशन ऑन एनुलमेंट। एनुलमेंट का मतलब विदड्रॉवल ऑफ सच ऑर्डर बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट। नाउ द स्मॉल स्निपेट, WHO चीफ होल्ड्स अ टॉक विद हेल्थ मिनिस्टर। सो WHO चीफ का पहले हम नाम देख लेते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, टेड्रोस एधेनोम गेबेरियसिस, ही इज़ द WHO चीफ, ओके, या डायरेक्टर जनरल भी कह सकते हैं। WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन इज अ स्पेशलाइज एजेंसी ऑफ द यूनाइटेड नेशंस, इट इज़ हेडक्वार्टर इन जिनीवा एंड द इशू इज़ गोइंग अबाउट गिविंग द एमरजेंसी यूज लिस्टिंग टू द भारत बायोटेक्स COVID-19 वैक्सीन। ओके, तो यहाँ पे इसकी बात चल रही है जो अभी तक कोवैक्सीन को मिला नहीं है, बट यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट जो टर्म आया है वो ये है कोवैक्स फैसिलिटी। नाउ व्हाट इज दिस कोवैक्स फैसिलिटी, डोंट कन्फ्यूज कोवैक्स विद कोवैक्सीन। सो कोवैक्स फैसिलिटी इज द फैसिलिटी टू सप्लाई COVID-19 वैक्सीन टू द डेवलपिंग एंड लीस्ट डेवलप्ड कंट्री। सो कोवैक्स फैसिलिटी इज बैक्ड बाई वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन गावी। ओके, सो दिस टू आर द मेन ऑर्गेनाइजेशन विच हैव हेल्प्ड इन सेटिंग अप द कोवैक्स फैसिलिटी। द नेक्स्ट इज गीता गोपीनाथ टू लीव IMF एंड रिटर्न टू हार्वर्ड। सो हु इज गीता गोपीनाथ? सो गीता गोपीनाथ इज करेंटली इंटरनेशनल मॉनिटरी फंड्स चीफ इकोनॉमिस्ट एंड इन January 2022 शी इज गोइंग टू लीव IMF एंड शी इज गोइंग टू जॉइन हार्वर्ड एज अ प्रोफेसर। द नेक्स्ट इज दैट कोवैक्सीन इंस्टिल सेल्फ कॉन्फिडेंस। सो हियर वी हैव ICMR चीफ इंडियन काउंसिल फॉर मेडिकल रिसर्च, हिज नेम इज बलराम भार्गवा, ही हैज सेड दैट भारत बायोटेक अलॉन्ग विद ICMR दे प्रोड्यूस्ड वैक्सीन कोवैक्सीन फॉर COVID-19 एंड इट हैज इंस्टिल सेल्फ कॉन्फिडेंस अमंग इंडियंस दैट दे कैन मेक द वैक्सीन। The next news is alignment of US-India interest makes a great difference. Now who is saying it? So if you will just see over here, Nicholas Burns is saying this. Now who is Nicholas Burns? Nicholas Burns is now he's newly appointed as the ambassador of the United States in China. So over here he is talking about the Indo-Pacific region and initiatives taken by US in the Indo-Pacific region. So some of the things which are important over here are that what is treaty partner and what is non-treaty partner. So treaty partner ka matlab ki India US has some treaty, some legal obligations under that treaty with certain countries. Isme India nahi aata hai. India is a non-treaty partner of US in Indo-Pacific region. So some of the treaty partners are Japan, Australia, South Korea, Thailand and Indonesia. Agar hum India ki baat kare, which is not a treaty partner but a major defense partner of the United States and it holds the bilateral and multilateral security exercise with the US. What is the naval exercise jointly held by India, US, Japan and Australia? Please write me in the comment box. And secondly, that what is Yudh Abhyas, which two countries jointly conduct it? Please write me in the comment box. The next, he has discussed about AUKUS, a new security alliance consisting of three countries, United States, UK and Australia. Then he has discussed it about the Taiwan issue. He says that the recent issue in which China sent a record number of jet into Taiwan's air defense identification zone starting from October 1st, that is the National Day of China. So he has now he is saying that US recognizes one China policy. Ye bahut important hai. US recognizes one China policy, but US is going to provide military assistance to Taiwan under the
ताइवान रिलेशंस, यूएस ताइवान रिलेशन एक्ट ऑफ 1979. नाउ व्हाट इज दिस ताइवान रिलेशन एक्ट ऑफ 1979? इट इज अ एक्ट अंडर विच द यूनाइटेड स्टेट्स एग्रीड ऑन वन चाइना पॉलिसी, दैट इज दैट चाइना एंड अदर रीजन्स लाइक ताइवान एंड हांगकॉन्ग, दे आर नॉट डिफरेंट टेरिटरीज बट दे आर वन चाइना पॉलिसी, दे कम अंडर वन चाइना. ही एग्रीड विद दैट, बट नाउ he signed US signed an another agreement with Taiwan which is called as Taiwan Relations Act of 1979, where US is going to provide the military assistance to Taiwan. The next news is coming from Russia. We have two news actually. One that in Russia, though there is a Sputnik 5 is the vaccine made in Russia, but in spite of the availability of vaccines, people in Russia, they are not going for vaccination, which has led to increase in cases of COVID-19, and hence Vladimir Putin, who is the Russian president, he has ordered a nationwide week-long paid holiday to curb new COVID-19 infection. The second news from Russia, and very important, is Russian opposition leader, his name is Alexei Navalny. This is very important. Alexei Navalny, he has been awarded the Sakharov Prize. What is Sakharov Prize? It is European Union's top human rights prize. He has been awarded the prize for his immense personal bravery. The next news is that Facebook, a social media giant, is going to change its name from Facebook to Verge. The next is that US is planning to give jabs to children from age 5 to 11. The next is that Pentagon chief urges more Black Sea security ties. Now, this Black Sea is actually a flashpoint between the United States and Russia. In 2014, already Russia annexed Crimea, which led to its expulsion from G8 group. And now there is a growing simmering tension between Ukraine and Russia. Ukraine and other East European countries who have become the part of NATO, which is called as NATO's Eastern Flank. Okay, so there is a tension in Russia because of the activities of Russia, which is leading to militarization of that region. So Black Sea. The next is about the high oil prices, which will going to sap the global recovery. Now see, this news and this news are very related, and this news has something to do with the quadrilateral economic dialogue between four countries. Those are US, India, Israel and UAE, which we have already done yesterday. So now see over here, India, some of the important information from our exam point of view is that India is the world's third largest energy consumer. Okay, but due to rising high oil prices, now there is a danger that the economic recovery of India may go down. Now, why we are saying this? Because if we see the energy prices, so if we compare April 2020 with the current prices, so the prices in April 2020 was $19 per barrel. Then the prices now is ₹84 per barrel. Okay, prices, jo petroleum prices hote hain, unke kuch international benchmark hote hain. Benchmark matlab कि वहाँ पे जो प्राइसेस चल रही है उसी के हिसाब से प्राइसेस, पेट्रोलियम के प्राइसेस, क्रूड ऑयल के प्राइसेस डिसाइड होते हैं. वन ऑफ द इंटरनेशनल बेंचमार्क इज ब्रेंट क्रूड, विच इज द बेंचमार्क प्राइस फॉर नॉर्थ सी. नाउ व्हाई देयर हैज बीन एन इंक्रीज इन प्राइस? जस्ट बिकॉज देयर हैज बीन द रिकवरी ऑफ डिमांड फॉलोइंग द COVID-19 वैक्सीनेशन. ओके, सो दैट्स व्हाई देयर इज एन इंक्रीज इन डिमांड ऑफ crude oil. Now for a country like India, if you will just see, so the import bill of India's crude oil, it has jumped from $8.8 billion in June 2020 to $24 billion, which has led to a mounting current account deficit. Now India imports almost 2/3 of its oil from West Asia. Okay, and some of these countries are the members of OPEC, and where India has said that if the price increase in such a way, then this is going to hamper the India's growth. And India has called that the OPEC countries should reconsider the fixing of price in such a way which is mutually beneficial. The second is that it is saying that the world has begun the transition towards cleaner fuels such as electric powered vehicles and hydrogen, and most nations are still
डिपेंडेंट ऑन क्रूड ऑयल। अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया इम्पोर्ट्स 85% ऑफ इट्स क्रूड ऑयल डिमांड एंड 50% ऑफ इट्स नेचुरल गैस डिमांड। नाउ इन वेक ऑफ राइजिंग प्राइजेस, नाउ सी द यूएई मिनिस्टर हैज एश्योर्ड एनर्जी सप्लाई टू इंडिया इन स्पाइट ऑफ राइजिंग प्राइसेस। नाउ सम स्मॉल न्यूज, गोल्ड इम्पोर्ट इज गोइंग टू क्लाइम इन कमिंग मंथ्स। वाई? बिकॉज ऑफ फेस्टिवल सीजन लाइक दिवाली विच इज अप्रोचिंग। देन इंडिया में सी सैलरीज राइज बाई 3.9% इन 2002 अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट ऑफ विलिस टावर्स वॉटसन। इट सेज दैट इन स्पाइट ऑफ द रिकवरी फेज एम्प्लॉयर्स दे फियर दे वॉन्ट टू रिटेन देयर एम्प्लॉयज। दे फियर दैट देर मे बी एम्प्लॉयज मे बी लिविंग देयर कंपनी एंड गोइंग आउट एंड दे मे फेस लेबर शॉर्टेज। सो हैंस देर मे बी अ सैलरी हाइक इन 2022। नाउ एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन वुमेन्स एशियन कप इंडिया 2022। दिस इज इम्पॉर्टेंट। वाई? बिकॉज इंडिया इज गोइंग टू होस्ट दिस एशियाज फ्लैगशिप टूर्नामेंट। AFC का फुल फॉर्म होता है एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। इसका वुमेन्स एशियन कप इज गोइंग टू बी हेल्ड इन महाराष्ट्र इन 2022। द नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज कि वॉट इज द ऑफिशियल टैगलाइन ऑफ वुमेन्स एशिया कप इंडिया? इट इज आवर गोल फॉर ऑल। नाउ टोटल 10 टीम्स आर टू बी सिलेक्टेड हु विल प्ले दिस टूर्नामेंट। सो बाला देवी, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, बाला देवी हु वन द थर्ड AIFF वुमेन्स फुटबॉलर ऑफ द ईयर अवार्ड। ओके, सो शी हैज अर्ज द फुटबॉल फैंस ऑफ इंडिया टू शो सपोर्ट फॉर द नेशन एट AFC वुमेन्स एशिया कप इंडिया 2022 एंड FIFA अंडर 17 वुमेन्स वर्ल्ड कप इंडिया 2022। सो बोथ दिस इंपॉर्टेंट इवेंट्स आर बीइंग हेल्ड इन इंडिया, प्लीज मेक अ नोट ऑफ इट। नाउ द फर्स्ट न्यूज प्लगिंग द लीक। So it is about the GM foods, which we have already discussed that in the European Commission's rapid alert system for food and feed, which tested the rice flour by the French company Vestho, it has been found that the rice flour has been GM contaminated. And if you will just see that now there has been a recalling of this consignment from Austria, Belgium, Czech Republic, Germany, Italy, Netherlands, Poland, Spain and US. Now, what is happening over here is that now see the GM free rice that is tagged as organic rice is India's high value export, which is ₹63,000 crore annual turnover. And at the same time, India does not permit the commercial cultivation of GM rice. But that doesn't mean that research इनके ऊपर नहीं हो रहा है, research हो रहा है, इसीलिए इनका field trial चलता है। ठीक है ना, field trial का मतलब होता है कि field में GM राइस क्रॉप को ग्रो करेंगे और फिर हम उसका रिसर्च करेंगे। सो एक सस्पिशन है, शक है कि वहाँ से ये जो राइस है वो लीक हुआ और उसको 500 टन हैड बीन एक्सपोर्टेड, जो अभी क्वेश्चन में है। ठीक है, नाउ अगर हम इंडिया में अगर BT कॉटन की बात करें तो BT कॉटन यहाँ पे इंडिया में देखा गया है कि GEAC दैट इज जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्राइजल कमिटी, विच इज द एपेक्स रेगुलेटर ऑफ GM क्रॉप्स इन इंडिया, उसके क्लियरेंस के पहले ही कुछ कुछ क्रॉप्स पॉपुलर हो जाते हैं। जैसे कि अगर हम BT कॉटन की बात करें, इट वॉज वाइडली प्रेवलेंट अमंग द फार्मर्स बिफोर इट गॉट द GEAC अप्रूवल। ओके, उसके बाद क्या होता है कि द वे दिस फील्ड ट्रायल्स आर डन, दिस फील्ड ट्रायल्स आर डन बाय द स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज, वहाँ से लीकेज होने का चांस ज़्यादा होता है। ओके, एंड विच लीड्स टू द सिचुएशन विच करेंटली वी आर facing. So if you will just see this thing, so the India has to ensure that research in all approaches, GM or non-GM crop, should not become the casualty in this matter, in the matter of export quality compliance. The next is about the changes in law on same-sex relations. So यहाँ पे एक जो community है LGBTQIA+ community, मैड्रास हाई कोर्ट ने एक जजमेंट दिया था, एक फ्रेमवर्क निकाला था। अंडर दैट फ्रेमवर्क किसी किसी मेडिकल टेक्स्ट बुक्स में जो LGBTIQ जो ट्रांस पीपल या क्योर होते हैं उनको एक अनसाइंटिफिक या उनके बारे में डेरोगेटरी इन्फॉर्मेशन है, उसे निकालने की बात हुई थी। अब उसी ऑर्डर को फॉलो करते हुए नेशनल मेडिकल कमीशन हैज़ एम्फसाइज द नीड टू अवॉइड द डेरोगेटरी रेफरेंसेज टू दिस कम्युनिटी इन मेडिकल टेक्स्ट बुक्स। द नेक्स्ट न्यूज़ इज कमिंग फ्रॉम कार्बन फाइनेंस। नाउ यहाँ पे
इस न्यूज़ का पूरा मतलब जो है उसको ऐसे समझते हैं कि देर इज़ वन UNFCCC, यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क कन्वेंशन ऑन क्लाइमेट चेंज। ये जो क्लाइमेट निगोशिएशंस है, ये एक फिलोसफी भी बेस्ड है, दैट इज़ कॉल्ड एज कॉमन बट डिफ्रेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी। वॉट इज़ द मीनिंग ऑफ कॉमन बट डिफ्रेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी? द मीनिंग इज़ दैट डेवलप्ड कंट्री हो चाहे डेवलपिंग कंट्री हो, सबकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है क्लाइमेट को बचाना, अर्थ को बचाना फ्रॉम ग्लोबल वार्मिंग। बट डेवलप्ड कंट्री का रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगा, डेवलपिंग कंट्री का रिस्पॉन्सिबिलिटी कम होगा। सो अंडर द UNFCCC वी हैड क्योटो प्रोटोकॉल। नाउ अंडर दैट क्योटो प्रोटोकॉल वी हैड क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म, CDM। क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म का इम्पोर्टेंस क्या है? क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म का ये इम्पोर्टेंस है दैट इट अलाउड डेवलप्ड कंट्री टू बाय द कार्बन क्रेडिट्स, ओके, टू बाय द कार्बन क्रेडिट्स फ्रॉम डेवलपिंग कंट्रीज सो दैट दे कैन अचीव देयर एमिशन टारगेट। नाउ अगर हम यहाँ पे बात करें आर्टिकल 6 ऑफ द पेरिस एग्रीमेंट, जिसके ऊपर डिसीजन होने वाला है इन द COP 26 टू बी हेल्ड एट ग्लासगो, सो अंडरस्टैंडिंग दिस आर्टिकल सी एंड क्लैरिफाइंग सर्टन पॉइंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज CDM का फ्यूचर क्या होगा वो इसी आर्टिकल 6 के इंटरप्रिटेशन पे ही डिपेंड करेगा। नाउ अगर हम अगर बात करें तो सम कंट्रीज जो पेरिस एग्रीमेंट है इसमें जो कुछ चेंजेस ये हैं कि जो CDM है उसके जो फ़ायदे हैं वो डेवलपिंग कंट्रीज़ को बहुत ज़्यादा नहीं मिलने वाले हैं, तो यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है डेवलपिंग कंट्रीज़ को। एंड अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया ने ये डिसाइड किया है दैट इंडिया इज़ नॉट गोइंग टू इंडिया इज़ गोइंग टू रिलाई ऑन डोमेस्टिक मिटिगेशन एफर्ट्स टू मीट्स इस NDC गोल। NDC का मतलब होता है नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशन गोल्स, ओके। बट अगर हम इसकी बात करें कि अगर CDM में अगर हम बात करें तो CDM में दो चीज़ें होती हैं, या तो प्रोजेक्ट, या तो डेवलप्ड कंट्री कोई प्रोजेक्ट बनाएगा डेवलपिंग कंट्री में, या तो उसको फंड देगा विच विल जनरेट कार्बन क्रेडिट्स एंड देन विच कैन बी ट्रेडेड। तो उसके अंदर कुछ रिफॉर्म्स की लाया जा सकता है, ओके। सो वी कैन फोकस ऑन CDM ट्रांजिशन, वी कैन फोकस ऑन अकाउंटिंग रूल्स, वे आर अलाउइंग द प्राइवेट सेक्टर टू टेक प्रोजेक्ट्स विच रिड्यूस द एमिशन एंड देन अलाउइंग दैट नेशन दैट टू कंसिडर इट एज द पार्ट ऑफ NDC। देन द थर्ड इज अबाउट द अडेप्टेशन फंड, वेयर मोस्ट ऑफ द फंड शुड गो फॉर अडेप्टेशन एंड नॉट ओनली मिटिगेशन। सो दीज आर सम ऑफ द प्रॉब्लम्स इन क्लाइमेट फाइनेंस विच विल बी डिस्कस्ड एट COP 26। द नेक्स्ट न्यूज़ इज़ अबाउट द नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी। सो एज वी ऑल नो वी आर इन द 21st सेंचुरी एंड साइबर वॉरफेयर हैज़ बिकम वन ऑफ द डोमिनेंट थीम ऑफ वॉरफेयर इन दिस एरिया। इट इज़ एन इक्वलाइजर, इक्वलाइजर का मतलब बड़ा कंट्री हो चाहे छोटा कंट्री हो। साइबर वॉरफेयर डज नॉट डिपेंड ऑन द मैन पावर, इट डिपेंड्स अपॉन द टेक्नोलॉजी एंड इनोवेशन। अगर हमें आज के ज़माने में अगर डील करना है इस चीज़ से, सो वी हैव टू फोकस ऑन 4 ऑब्जेक्टिव, 4 डायमेंशंस। द वन इज़ ऑब्जेक्टिव, द सेकेंड इज़ प्रायोरिटी, द थर्ड इज़ स्ट्रेटेजी एंड फोर्थ इज़ रिसोर्स मोबिलाइजेशन। तो अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें, सो द ऑब्जेक्टिव ऑफ द नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी फॉर साइबर वॉरफेयर, ओके, इट शुड डिफाइन दैट वॉट एसेट्स कैन बी टारगेटेड बाई द साइबर अटैकर्स एंड वी नीड टू डिफाइन दैम। We need to identify that who can attack us, then we so these are the two things where we have to focus. The second is priority. So if you will just see that we need to we will need new department for supporting innovation and technologies, okay. तो जैसे कि इंडिया की हम बात करें तो इंडिया अभी जो है वो न्यू टेक्नोलॉजी को ट्राई कर रहा है, तो ये जो न्यू टेक्नोलॉजी होती हैं इनको टारगेट किया जा सकता है थ्रू साइबर वॉरफेयर। सो दीज आर हाइड्रोजन फ्यूल सेल्स, डिसैलिनेशन ऑफ सी वाटर, थोरियम फॉर न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, एंटी कंप्यूटर वायरसेस, न्यू इम्यूनिटी क्रिएटिंग मेडिसिन। तो इन्हें हमको बचाना है, इनको प्रायोरिटी पर रखना है, ओके। अगर अगर हम स्ट्रेटेजी की बात करें तो हमारी स्ट्रेटेजी भी ये होनी चाहिए दैट द न्यू नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी शुड बी एबल टू एंटिसिपेट आवर एनिमीज इन मैनी डायमेंशंस एंड इट शुड न्यूट्रलाइज देम। फॉर एग्जाम्पल अगर हम
इंडिया की बात करें तो इंडिया को जो सबसे बड़ा चैलेंज आने वाला है वो चाइना से आने वाला है। नेक्स्ट इज अबाउट द रिसोर्स मोबिलाइजेशन। सो फ्रॉम नाउ ओनली वी शुड मोबिलाइज द रिसोर्स फॉर एंड प्रिपेयरिंग आवर कंट्री फॉर साइबर वेयरफेयर। द नेक्स्ट इज अबाउट द कोल क्राइसिस। तो जैसे कि हम जानते हैं कि कोल देर इज कोल क्राइसिस इन इंडिया एंड ओवर हियर इफ यू विल जस्ट सी दैट इंडिया के पास रिजर्व कितना है कोल का 300 बिलियन मेट्रिक टन। और अगर हम देखें कि इंडिया का रिक्वायरमेंट कितना है तो 1 बिलियन मेट्रिक टन पर एनम। ओके, तो अगर हम अगर देखें कि अभी कितना प्रोडक्शन हो रहा है तो बिलो 800 मिलियन टन। सो दैट्स वाई वी आर फेसिंग वी आर इम्पोर्टिंग द कोल एंड सिंस द इम्पोर्ट प्राइस हैज़ गॉन ओवर 40% इंक्रीज दैट्स वाई वी फेस द कोल क्राइसिस। तो इसमें जो कुछ सजेशंस हैं वो ये हैं कि पहले तो कोल क्राइसिस को अगर दूर करना है सो द कोल इंडिया लिमिटेड इट शुड इंक्रीज इट्स प्रोडक्शन। ओके, अगर हम यहाँ इस पैराग्राफ की बात करें तो इसमें सीधा सीधा दिया है कि व्हाट वाज द रीज़न ऑफ कोल क्राइसिस। सो इट वाज इंक्रीज इन डिमांड फॉर पावर आफ्टर पोस्ट पेंडेमिक इकोनॉमिक रिवाइवल, इंक्रीज इन इंटरनेशनल प्राइसेस, अनसीजनल रेनफॉल एंड मिसमैनेजमेंट ऑफ सप्लाई चेन विद इन द कंट्री। इसको दूर हम कैसे कर सकते हैं? तो सिंपल है, वी शुड इंक्रीज आवर प्रोडक्शन फ्रॉम कोल इंडिया लिमिटेड माइंस एंड नॉन कोल इंडिया लिमिटेड प्लाइंस। देन वी शुड ऑल्सो सी दैट वॉट एवर फंड इज अवेलेबल विद कोल इंडिया लिमिटेड इट शुड गेट दैट फंड। देन वी शुड ऑल्सो इन्वॉल्व स्टेट इन इम्प्रूविंग द कोल माइनिंग एंड कोल अवेलेबिलिटी इन इंडिया। अगर हम CIL के फंड की बात करें दैट इन CIL को बहुत जगह से कैश जो है वो स्टॉप हो चुका है स्पेशली फ्रॉम द जनरेटिंग कंपनी। सो दिस शुड बी मेड अवेलेबल टू दैम एज सून एज पॉसिबल टू फाइट द कोल क्राइसिस। द नेक्स्ट इज अबाउट द ग्लोबल टैक्स रेवोल्यूशन। सो द ग्लोबल टैक्स रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है आज का। तो अगर हम देखें तो 130 कंट्रीज हैव रिसेंटली एग्रीड टू इंट्रोड्यूस अ न्यू ग्लोबल टैक्स रिजीम फॉर टैक्सिंग द मल्टीनेशनल कोऑपरेशंस। नाउ व्हाट दिस कॉरपोरेट टैक्स सिस्टम, अगर हम बात करें कि व्हाट इज़ द प्रॉब्लम, सो वी विल सी दैट द MNC कंट्रीज इन ऑर्डर टू अवॉइड हाई टैक्स दिस रजिस्टर दैम सेल्फ इन दोज कंट्रीज विच हैव वेरी लो टैक्स। दिस टाइप ऑफ कंट्रीज आर कॉल्ड एज टैक्स हेवन्स। नाउ व्हाट दिस हैपन्स इज दैट इट लीड्स टू शिफ्टिंग ऑफ प्रॉफिट्स। मतलब हेडक्वार्टर वहाँ पे है जहाँ पे सबसे कम टैक्स लग रहा है, रेवेन्यू कहीं और जनरेट हो रहा है, तो जो प्रॉफिट मिलना चाहिए कंट्री को वो प्रॉफिट नहीं मिलता। तो दिस इज़ कॉल्ड एज शिफ्टिंग ऑफ प्रॉफिट्स फ्रॉम रेवेन्यू अर्निंग कंट्री टू लो टैक्स हेवन। सो इफ यू विल सी द पुअर कंट्रीज आर डिप्राइव्ड ऑफ देयर रेवेन्यू एज मच एज बाई 5%। ओके, तो इसको क्या करना चाहिए? तो इसको इसको इससे लड़ने के लिए सम कंट्रीज इन द पास्ट लाइक बेल्जियम, ब्रिटेन, इंडिया एंड इंडोनेशिया दे इंट्रोड्यूस्ड डिजिटल सर्विसेज टैक्स ऑन कंपनीज लाइक अमेजोन एंड फेसबुक। उसके बाद अगर हम देखें कि देन टैक्स हेवेंस में एक कंपटीशन लगता है कि कौन कितना कम टैक्स ले रहा है, तो दैट इज़ कॉल्ड एज रेस टू बॉटम। इसके वजह से क्या होता है कि कंपनीज को फ़ायदा होता है। ओके, सो नाउ द OECD ऑर्गेनाइजेशन फॉर इकोनॉमिक कोऑपरेशन एंड डेवलपमेंट दे अचीव द हिस्टोरिक एग्रीमेंट इन जून फॉर 15% मिनिमम ग्लोबल टैक्स। ओके, सो नाउ दिस इज गोइंग टू हेल्प इंडिया। नाउ व्हाई डिड द कंट्री एग्रीड ऑन अ 15% मिनिमम टैक्स? सो सम ऑफ द फैक्टर्स आर ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस ऑफ 2008 विच फोर्स्ड ऑल कंट्रीज टू चेंज द इंटरनेशनल टैक्स रूल्स टू प्रिवेंट बेस इरोजन एंड प्रॉफिट शिफ्टिंग। बेस इरोजन एंड प्रॉफिट शिफ्टिंग का मतलब ये होता है कि जो रेवेन्यू कंट्री को मिलता है मिलना चाहिए वो उसे मिलता नहीं। दैट इज कॉल्ड एज बेस इरोजन एंड प्रॉफिट शिफ्टिंग मीन्स कि जो प्रॉफिट का किसी MNC का है दैट इज शिफ्टेड फ्रॉम द कंट्री फ्रॉम वेयर इट इज जनरेटिंग रेवेन्यू टू टैक्स हेवन्स। ओके, सो नाउ देर आर सर्टन थिंग्स विच हैज़ टू बी डन बाई इंडिया लाइक इंडिया, चाइना, रशिया, जर्मनी एंड अदर कंट्रीज दे हैव साइन द एग्रीमेंट बट एट द सेम टाइम दे हैव टू रिमूव दिस इक्विलाइजेशन लेवी ऑफ 15%। ओके, सो साइमल्टेनियस अच्छा नेक्स्ट पॉइंट क्या है? ऑथर जो कह रहा है कि
अगर साइमल्टेनियस इम्प्लीमेंटेशन होता है ग्लोबल कॉर्पोरेट टैक्स का, देन इट विल हेल्प इन अचीविंग द गोल्डन एरा ऑफ डायरेक्ट टैक्सेस. सो दैट्स ऑल फॉर टुडे. वी विल मीट टुमारो अगेन. टिल देन टेक केयर. हैव अ नाइस डे. थैंक यू.